हेलो हेलो म्यूजिक स्टाफ, ये हमारे सरोज कुमार तिवारी इसी गांव में रहने वाले हैं। ये 51 रुपये पुरस्कार हमारी सास के लिए दे रहे हैं। हमारी पार्टी धन्यवाद दे रही है। हेलो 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 म्यूजिक स्टाफ, ये हमारे क्या नाम है यार, मुकेश करोरा के रहने वाले हैं। ये 101 रुपया व्यवहार दे रहे हैं। हमारी पार्टी धन्यवाद दे रही है। हेलो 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 हेलो, ये हमारे घर मालिक शिवरतन की तरफ से आदेश है कि जिन भाई को व्यवहार देना है तो व्यवहार के नाम से देंगे, और जिसको इनाम या कुछ भी देना है वो इनाम के तौर तरीके से देंगे। ये हमारे शिवरतन भाई घर मालिक की तरफ से हाथ जोड़ के निवेदन यही है कि व्यवहार जिसको देना है, जिस भाई को, व्यवहार के हिसाब से। ये हमारे जगपाल भाई साहब बल्लग रहने वाले हैं। ये 21 रुपए का व्यवहार दे रहे हैं। हमारी पार्टी धन्यवाद दे रही। हेलो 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 हेलो, ये हमारे बद्री प्रसाद इसी गांव में रहने वाले हैं। ये 51 रुपए व्यवहार दे रहे हैं। हमारी पार्टी धन्यवाद दे रही है। हेलो हेलो हेलो, ये हमारे सुंदरलाल रावत इसी गांव में रहने वाले हैं। ये 101 रुपया व्यवहार दे रहे हैं। हमारी पार्टी धन्यवाद दे रही है। हेलो हेलो, ये हमारे बिमल भाई साहब 21 रुपया जगन्नाथपुर के रहने वाले व्यवहार दे रहे हैं। हमारी पार्टी धन्यवाद दे रही है। ये हमारे दुजई मामा बल्ला साई के रहने वाले हैं। 21 रुपया व्यवहार दे रहे हैं। हमारी पार्टी धन्यवाद दे रही है। ये हमारे शरद कुमार भाई साहब 51 रुपया व्यवहार दे रहे हैं। हमारी पार्टी धन्यवाद दे रही है। ये हमारे रिंकू पांडे जी 21 रुपया व्यवहार दे रहे हैं। हमारी पार्टी धन्यवाद दे रही है।